हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। तो CWL शुरू है और हमने अपने Th14 से इस 13 नंबर बेस पे अटैक करना है। तो ये बेस है, हमारे पास एंटी 3 स्टार बेस है। तो आज हम इसको इलेक्ट्रो टाइटन स्मैश से मारते हैं। ये कोई नई आर्मी ट्राई करते हैं। तो यहाँ बॉटम साइड से हम वार्डन वॉक शुरू करेंगे। वार्डन पे इक्विपमेंट हम रेज जैम और इटर्नल टॉम यूज़ करेंगे। उसके बाद हम टाउन हॉल के लिए फ्लेम फ्लिंगर ले आएंगे और एक अर्थ को एक्सपेल ले आएंगे, जिससे टाउन हॉल को एक्टिवेट कर देंगे। और ये जो मोटर है, इस पर एक दो बलून डाल देंगे, जिससे ये मोटर हमारी फ्लेम फ्लिंगर को दिक्कत नहीं देगी। इस मल्टी इन्फर्नो वाले कंपार्टमेंट के लिए हम लाइटनिंग ले आएंगे, 5 लाइटनिंग और एक अर्थ को एक्सपेल से ये मर जाएगा मल्टी इन्फर्नो। इसके बाद हम अपनी मेन आर्मी यहाँ से लगाएंगे, आर्चर क्वीन, बारबेरियन किंग और इलेक्ट्रो टाइटन। तो वॉल ब्रेक कर देंगे इस कैटर शार्ट वाले कंपार्टमेंट में और एक जंप स्पेल भी ले आएंगे। तो आगे वाले वॉल पे हम जंप स्पेल लगा देंगे ताकि इलेक्ट्रो टाइटन जो है अंदर चले जाएं, और जैसे ही ज़्यादा डैमेज आएगा हम वार्डन की एबिलिटी दबा देंगे। तो जैसे ही हमारी आर्मी थोड़ी अंदर जाएगी तो यहाँ से RC भी लगा देंगे और साथ में ये भी अपना काम करती रहेगी। तो अटैक की तरफ चलते हैं। आर्मी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब